वुडपेकर 1 सेकंड में करीब 20 बार चोंच मारता है, फिर भी इसकी चोंच नहीं टूटती है। वुडपेकर की चोंच काफी मजबूत और नुकीली होती है। यह एक हथौड़े की तरह होती है। यह अपनी चोंच से पेड़ की छाल को तोड़ देता है। यह चोंच को तने के एक ही बिंदु पर बार बार मारता है, जिससे वहां सुराख हो जाता है। जब यह पक्षी अपनी चोंच को पेड़ के तने पर मारता है तो इसकी आवाज दूर तक सुनी जा सकती है।